वाह विवान के कितने सारे खिलौने। अरे ये क्या है, भूत वाली कार। ये कौन सी भूत वाली कार है क्या? ओ वाह, ब्लैक कलर वाली। अच्छा, लाइट वाली कार है। और ये कार कौन सी है? ये कौन सी कार है? ओ वाह, रेसिंग कार। अच्छा, रिमोट कंट्रोल वाली कार है क्या? अच्छा अच्छा, चलो इसको चला के देखेंगे। और इसमें क्या है? इसमें बहुत सारे खिलौने हैं क्या? चलो दिखाओ इसके अंदर क्या है, दिखाओ। अच्छा ये क्या है, बंदूक है क्या? देखो मेरे को दिखाओ, लाओ कौन सी बंदूक है। अरे वाह, अरे वाह, बबल्स वाली बंदूक कितनी अच्छी है। देखो बच्चों, ये बंदूक कितनी। ओ ये क्या है, ट्रैक्टर। अरे वाह, ट्रैक्टर कितना अच्छा है। अच्छा यहाँ पर बैठने का है क्या? वाह, ट्रैक्टर कितना अच्छा है, वेरी नाइस। चलो इस ट्रैक्टर को यहाँ पर रखो साइड में। चलो ट्रैक्टर को यहाँ पर रख दिया। ट्रैक्टर कितना अच्छा है। और क्या है इस बैग में? ओ बैग में इतने सारे खिलौने। ये देखो बच्चों, बैग में कितने सारे खिलौने हैं। चलो मेरे को दिखाओ कौन कौन सा खिलौना है। ओ ये क्या है, हेलीकॉप्टर। ये क्या है, हेलीकॉप्टर है क्या? हेलीकॉप्टर कितना अच्छा है। चलो हेलीकॉप्टर को चलाते हैं। वाह, हेलीकॉप्टर कितना अच्छा। ये क्या है, छोटा बाबू। छोटे जैसे भी कहाँ है? छोटे जैसे भी, छोटे जैसे भी दिखाओ। विवान छोटे जैसे भी कहाँ पर है? ये रही छोटी जैसे भी, दिखाओ। वाह ये देखो छोटी जैसे भी। छोटी जैसे भी कितनी अच्छी है, वेरी नाइस। चलो इसको चलाओ। अरे वाह, इतने सारे खिलौने। और ये क्या है? ये क्या है, बंदूक है क्या? बंदूक कितनी अच्छी है। और क्या है? ओ दो दो बंदूक, दो दो बंदूक। किसको कैसे चलाते हैं? चला के दिखाओ बंदूक को जरा। हाँ इसको चला के दिखाओ। अरे वाह, कितनी अच्छी चलती है बंदूक। और क्या है अपने पास? ये देखो छोटा डंपर। छोटा डंपर कितना अच्छा है। चलो छोटे डंपर को यहाँ पर रखो। चलो सभी को यहाँ पे जमाओ। कितने सारे खिलौने यहाँ पर जमाओ। चलो हेलीकॉप्टर को भी यहाँ पर रखो। वाह वेरी नाइस। ये कार को भी यहाँ पर रखो। बड़ी वाली कार को भी रखो यहाँ पर। वेरी नाइस। वो कार के ऊपर मत रखो, नीचे गिर जाएगी। नीचे रखो इसको, इसको नीचे रखो, नीचे गिर जाएगा इसको। अरे नीचे गिर जाएगा खिलौना, नीचे रखो। बस बस, कितनी सारे खिलौने हो गए। जेसीबी को भी इसके पास में रखो। वाह, जेसीबी को पास में रखो। जेसीबी कहाँ गई? हाँ ये रही जेसीबी, वेरी नाइस। और क्या है, ये डायनासोर। डायनासोर को भी बिठाओ। और ये क्या, डॉक्टर सेट। वाह, डॉक्टर सेट को भी यहाँ पे रख दो, वेरी नाइस। हाँ गन को भी यहाँ पर रख दो। वो कितने सारे खिलौने हो गए।